नमस्कार, ये तस्वीर देख रहे हैं करनाल के लोग सचिवालय के बाहर से, जहां पर अब मॉक ड्रिल अभ्यास किया जा रहा है। आपातकालीन स्थिति में बचने के लिए अभ्यास किया है। यहाँ सारन बजा दिया गया है। सारन बजाने के बाद आपातकालीन स्थिति से बचने के लिए अभ्यास किया गया है। किस तरह से के लिए अभ्यास किया जाएगा, उस बारे में बजा दिया गया है। पहुंच चुके हैं। आपातकालीन स्थिति में आम नागरिकों को बचाने के लिए क्या एहतियात बरते जाएंगे, किस तरह उनको बचाया जाएगा, इसको लेकर यहाँ पर अभ्यास किया जाएगा। ये तस्वीरें देख रहे हैं करनाल के लोग सचिवालय के बाहर से, जहाँ पर अभी आपातकालीन स्थिति से बचने के लिए सारन बजा गया। मॉक ड्रिल अभ्यास के लिए सारन बजा दिया। इस तस्वीरें देख करनाल के लोग सचिवालय के बाहर किस तरह आपातकालीन स्थिति में फायर ब्रिगेड जो है किस तरह काम करेगी, किस तरह फायर ब्रिगेड कर्मचारी आकर इसमें अपना बचाव करेंगे। ये तस्वीरें देख रहे हैं करनाल से, लाइव तस्वीरें करनाल के लोग सचिवालय के पास किस तरह दिखा कि जो आग लगने की स्थिति में किस तरह से आम पब्लिक को जागरूक किया जाएगा, बचाया जाएगा। करनाल के लोग सचिवालय के पास आपातकालीन स्थिति बचने के लिए किस तरह स्वास्थ्य विभाग की टीमें कार्य करेंगी, किस तरह एम्बुलेंस काम करेगी, किस तरह से आग बुझाने वाली गाड़ी करेंगे, किस तरह पुलिस प्रशासन अन्य प्रशासन काम करेगा। ये तस्वीर देख रहे हैं, मौके पर एम्बुलेंस पहुंच चुकी है। मौके पर एम्बुलेंस पहुंच चुकी है। ये मॉक ड्रिल अभ्यास किया जा रहा है। एम्बुलेंस पहुंच चुकी है। एम्बुलेंस क्रेन गाड़ी हटाने के क्रेन पहुंच चुकी है। तस्वीरें हैं करनाल के लोग सचिवालय के बाद, यहाँ पर मॉक ड्रिल अभ्यास किया जा रहा है। अभी थोड़ी देर पहले ही सायरन बजा था, आग जगने का सायरन बजा था। आग जगने के सायरन बजने के बाद आग बुझाने वाले यंत्र पहुंच चुके थे, और उसके बाद अब आम लोगों को बचाने के लिए एम्बुलेंस कार्य करेगी। ये तस्वीरें दिखाई जा रही हैं इसमें। स्वास्थ्य टीमें किस तरह आपातकालीन स्थिति में अपना कार्य करेंगी, किस तरह से जो आपातकालीन स्थिति में घायल लोगों को अस्पताल में पहुंचाएंगे, इलाज के लिए अस्पताल लेके जाएंगे। ये तस्वीरें ये दिखाया जा रहा है। मॉक ड्रिल के समय ये तस्वीरें डॉक्टर अपना किस तरह से मौके पर डॉक्टर काम करेंगे, और दूसरी तस्वीरें हैं किस तरह घायलों को जो स्वास्थ्य टीमें उठाकर एम्बुलेंस में डालेंगी। जो इस एम्बुलेंस मौके पहुंच चुकी है। इस आपातकालीन स्थिति में अगर किसी को घायल हो जाता है, कोई मरीज को चोट लगती है, किसी को आम नागरिक को चोट लगती है, उनको अस्पताल में पहुंचाया जाएगा। इन्हीं एम्बुलेंस के जरिए पहुंचाया जाएगा। ये अभ्यास किया जा रहा है आपातकालीन बचने के लिए, ये अभ्यास किया जा रहा है। वहाँ पे दूसरी एम्बुलेंस पहुंच चुकी है। ये तस्वीरें हैं, दूसरी एम्बुलेंस पहुंच चुकी है। तो समय पर सकता है इस आपातकालीन स्थिति में किस तरह कितना नुकसान होगा, इसको बचने के लिए मौके पर दो एम्बुलेंस पहुंच चुकी है। ये तस्वीरें हैं करनाल के लोग सचिवालय के बाहर से। मेरे चैनल का नाम पास को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। ये देख लें प्रशासन, करनाल प्रशासन सभी यहाँ पहुंच चुके हैं। और आप ये देख सकते हैं कि बचाने का प्रयास कर रहे हैं। लोगों को पैनिक न होने के लिए कह रहे हैं कि पैनिक ना हो, आपातकालीन तैयारियों के साथ काम करना है, तैयारियों के साथ सबका बचाव कार्य करना चाहिए। और अस्पताल लेकर जाया जा रहा है। बचाव कार्य किस तरह से कोई नुकसान हो उसको लेकर एम्बुलेंस में जाया जा रहा है, इस पर दिखाया जा रहा है। मिनटों के अंदर ही जो घायलों को अस्पताल में जाया जाएगा, ये दिखाया जा रहा है। दूसरी एम्बुलेंस भी दिखाई जा रही है, इसमें भी दूसरा कोई और भी घायल अन्य है या उसको बचाने के लिए एम्बुलेंस दो तो खड़ी है। और इस तरह घायलों को आपातकालीन स्थिति में बचाया जा रहा है। महिलाओं को, बुजुर्गों को यहाँ से निकाला जा रहा है। ये तो देख रहे हैं जो बुजुर्ग महिलाएं हैं उनको यहाँ पर तस्वीरें करनाल के बाद
आपातकाल स्थिति में अगर मरीजों को अस्पताल में जाना है किस तरह पहुँचाया जाएगा। तो एक और गाल है जो उसको भी यहाँ पे एम्बुलेंस में लेकर जाया जा रहा है। तस्वीरें हैं करनाल से जल्द वाले के बाहर से पूरा प्रशासन यहाँ पहुँच चुका है। सभी हमला दस्ता यहाँ पहुंचकर सभी अधिकारी यहाँ पहुंचे हुए हैं। ये मार्ग बड़ी संख्या में यहाँ लोग पहुंचे हैं, बड़ी संख्या में अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी और आपातकाल स्थिति में बचाने के लिए टीमें पहुंच चुकी हैं। आम लोगों को बचाने के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए ये मॉक ड्रिल अभ्यास किया जा रहा है कि आपातकालीन स्थिति जो के समय किस तरह लोगों को बचाना है, किस तरह लोगों को जागरूक करना है और पैनिक नहीं होना। इसके लिए यहाँ पर अभ्यास किया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया का जो आपस में तनाव चल रहा है उसको स्थिति को दबाते हुए ये अभ्यास किया जा रहा है। किस तरह ये कह रहे हैं कि कमांडो जो है अग्निशमन अधिकारी जो आग बुझाने का काम करते हैं वो किस तरह अपना काम करते हैं और किस तरह से ये तस्वीरें दिखाई रहे हैं करनाल के लोग उच्चालय के बाद, क्योंकि पाकिस्तान के साथ जो भारत का कार पर खड़ा युद्ध होने की स्थिति में अगर यह हमला होता है तो क्या नाम लोगों को किया जा सके, इसके लिए अभ्यास किया जा रहा है करनाल के लोग सचिवालय में। और इस देख रहे हैं थोड़ी देर पहले सारण बजा था जिसमें अग्नि का सारण बजा बिल्डिंग में अग्नि, किस तरह लोगों को बचाया जाए, किस तरह से अग्निशमन विभाग के कर्मचारी काम करें, किस तरह से यहाँ और स्वास्थ्य अधिकारी अपना काम करें। तस्वीरें देखने करनाल के लोग सचिवालय के बाद इन तस्वीरों को ज्यादा शेयर करें और मेरे इस चैनल करनाल फास्ट न्यूज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। ये तस्वीर देख रहे हैं बड़ी संख्या में यहाँ प्रशासनिक अधिकारी, पुलिस अधिकारी पहुंच चुके हैं, सुरक्षा कर्मी पहुंचे हैं और सब किस तरह से वो आम लोगों की सुरक्षा करेंगे ये दिखाया जा रहा है। तस्वीरें करनाल के लोग सचिवालय के बाहर से इन तस्वीरों को ज्यादा शेयर करें और बने रहें करनाल फास्ट न्यूज अपलोड देते रहेंगे। करनाल के लोग सचिवालय के बाद पूरी तरह लघु शौचालय को खाली कर दिया गया है और बिल्डिंगों को खाली कर दिया गया है। तो बिल्डिंगों के अंदर आग लगने की स्थिति में आपातकालीन स्थिति में किस तरह से काम करेंगे। एक एम्बुलेंस आ गई है क्योंकि आपातकालीन स्थिति में घायलों की संख्या ज्यादा हो सकती है, इसलिए 2 एम्बुलेंस थोड़ी देर पहले गई थी, अब 2 एम्बुलेंस और आ गई है और वो अग्नि में फंसे हुए बिल्डिंग में फंसे हुए लोगों को निकालने के लिए और कर्मचारी किस तरह लेके आएंगे और निकालने के बाद किस तरह से वो एम्बुलेंस के जरिए उनका इलाज के लिए अस्पताल में जाया जाएगा, इस चीज का अभ्यास किया जा रहा है। ये तस्वीरें देख रहे हैं, वही दूर तक देख रहे हैं अग्निशमन कर्मचारी घायल को लेकर आते हुए और जो घायल है उसको लेकर आते हुए ये तस्वीरें देख रहे हैं। बिल्डिंग में आगे एक समय आएगा से फंस जाएंगे, उनको निकाला जाएगा, निकालने के बाद उनका अस्पताल में जाया जाएगा। ये तस्वीरें दिखाई गई है किस तरह से वो ऊपर से घायलों को लेके आया जाएगा। ये कर्मचारी, अग्निशमन कर्मचारी और जो एम्बुलेंस एक और आ चुकी है, पहले 3 घायलों को एम्बुलेंस ले जा चुकी है और 2 कुछ और घायल ऊपर फंसे हैं बिल्डिंग में, उनको निकालने के लिए एक जो अभ्यास किया जा रहा है, उनको निकालने का अभ्यास किया जा रहा है। जो स्वास्थ्य कर्मचारी हैं या अग्निशमन विभाग के कर्मचारी वो भी थोड़ी देर में जो ऊपर गोर घायल फंसे उनको लेकर आएंगे और इस एम्बुलेंस के जरिए उनको फर्स्ट एड इलाज के लिए अस्पताल में लेकर जाया जाएगा। ये तस्वीरें हैं करनाल के लोग शौचालय के बाहर से। इन तस्वीरों को ज्यादा शेयर करें क्योंकि ये एक मात्र अभ्यास है, एक अभ्यास किया जा रहा है जो आपातकालीन स्थिति में सभी अधिकारी जो व्यक्ति को विभाग के कर्मचारी को निकाल कर लाए हैं। आपातकालीन स्थिति में बचने के लिए लोगों को किस तरह बचाया जाए उसके लिए प्रयास किया जाए। अग्निशमन विभाग के कर्मचारी हैं जो फंसे लोगों को निकाल रहे हैं, किस तरह वो लोगों को निकाल कर लेके आएंगे। ये तस्वीरें हैं ये मात्र एक अभ्यास किया जा रहा है कि आपातकालीन स्थिति में किस तरह प्रशासन अपना कार्य करेगा। सभी अपनी अपनी जिम्मेवारी लगाई गई है कि आपातकालीन स्थिति बचे किस तरह से लोगों को बचाया जाएगा, किस तरह लोगों को निकाल कर
मेरे चैनल का नाम फास्ट न्यूज़ को फॉलो करें, लाइक करें और शेयर करेंगे सबको पास खबर पहुंच सके। किस तरह से युद्ध की स्थिति में अपना प्रशासन अपना कार्य करेगा, आपातकालीन स्थिति में जाएगा। यह है लघु चिकित्सालय के बाहर सिंह, ये तस्वीर देख रहे हैं कि किस तरह से एक घायल को उसके कार में डाला जा रहा है और डालने के बाद किस तरह उसको अस्पताल में पहुंचाया जा रहा है। ये तस्वीरें हैं तो ये भी ये वो लोग हैं लोगों घायलों को बचाया जा रहा है जो किसी तरह की कोई दिक्कत आ रही है तो उन लोगों को किस तरह। ये तस्वीरें करनाल के लघु चिकित्सालय के बाहर जहां पर आज प्रशासन द्वारा मॉडल अभ्यास किया जा रहा है कि युद्ध की स्थिति में आपातकालीन स्थिति में किस तरह लोगों को बचाया जाएगा, किस तरह लोगों को समय पर होकर इलाज के लिए तब ले जाएगा। इस कुछ और लोग जो अंदर फंस रहे हैं कि बात लेके आ रहे हैं, एम्बुलेंस चली गई है उसके बाद भी हम घायलों को उठाकर लेके आ रहे हैं। ये तस्वीरें हैं करनाल के लघु चिकित्सालय के बाद यहाँ पर एम्बुलेंस चले गई है, फिर भी ये कंधे पर जवान उठाकर अस्पताल पे जाने की चेष्टा कर रहा है। और ये एम्बुलेंस आ चुकी है, एम्बुलेंस में अंदर डाला जाएगा। तो लाइव वीडियो देख रहे हैं करनाल लोग पहले यहाँ आग लगने के बाद बिल्डिंग से किस तरह निकाला जाएगा। एक अभ्यास मात्र है किस तरह से आपातकालीन स्थितियों को हम लोगों को बचाया जाएगा। अगर बिल्डिंग में नुकसान होता है या कोई हमला होता है तो किस तरह आपातकालीन स्थिति में लोगों को बचाया जाएगा। बिना पैनिक हुए प्रशासन अपना पूरा कार्य करेगा और घायलों को जल्द से जल्द सब बचाया जाएगा। ये तस्वीरें करनाल के लघु चिकित्सालय के बाद से मेरे चैनल का नाम फास्ट न्यूज़ ज्यादा फॉलो करें, शेयर करें। पूरा प्रशासन करनाल का पूरी प्रशासन और जो आपातकालीन स्थिति में एजेंसियां हैं बोल रहे हैं। मेरे चैनल का नाम फास्ट न्यूज़ ज्यादा शेयर करें, बने रहें। करनाल फास्ट न्यूज़ को देते रहेंगे। यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि आपातकालीन स्थिति में किस तरह आम लोगों को बचाया जाएगा, किस तरह से। ये तस्वीरें करनाल के लघु चिकित्सालय के बाद अपना एसपी गंगाराम पुनिया और डीसी उत्तम सिंह यहाँ पहुंचे हैं इस मॉडल अभ्यास में और वहाँ पे अपनी पूरी स्थिति का जायजा लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये तस्वीरें करनाल के लघु चिकित्सालय के और आम लोगों को पैनिक होने की जरूरत नहीं है। इस बारे में यहाँ लोगों को बताया जा रहा है कि आपातकालीन स्थिति में किस तरह से लोगों को बचाया जाएगा, किस तरह बचाकर तो फंसे हुए कर्मचारी हैं जो उनको अस्पताल में जाएगा, उनको इलाज मुहैया कराया जाएगा और आपातकालीन स्थिति से बचने के क्या क्या उपाय हैं। ये तस्वीरें करनाल के लघु चिकित्सालय के बाहर से मॉक ड्रिल लाइव तस्वीरें देख रहे हैं करनाल के लघु चिकित्सालय के बाहर से। तो इन तस्वीरों को ज्यादा शेयर करें। घटनाक्रम होता है, पैनिक ना हो। आपसे निवेदन लाइव को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी अवश्य करें। ये तस्वीर देख रहे हैं आप करनाल के लघु चिकित्सालय के बाद से जहां पर आज आपातकालीन स्थिति से बचने के लिए मॉक ड्रिल अभ्यास किया गया है। और मॉक ड्रिल अभ्यास के दौरान अगर किसी बिल्डिंग में आग लग जाती है या कोई और अनहोनी हो जाती है उस समय में जो अंदर फंसे हुए लोगों को कैसे निकाला जाए इसका अभ्यास किया गया। और घायलों को जो हो जाते हैं उसको कैसे किस तरह से प्रशासन अस्पताल बन जाएगा, किस तरह लेकर उनको लेके जाया जाएगा, उनको सुरक्षा स्थान पर पहुंचाया जाएगा, इस बारे में पूरा अभ्यास किया जाएगा। ये तस्वीरें हैं करनाल के लघु चिकित्सालय के बाहर से और यहाँ पर करनाल के उत्तम सिंह और एसपी गंगा पुनिया पहुंचे हैं। आपातकालीन स्थिति बनती है तो आपको किस तरह से अपना बचाव करना है। मेरी आप बातचीत करने की कोशिश करेंगे। देखिए जो अधिकारी है
लाल कह सकते हैं, वो इस समय बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपस में कि किस तरह से बाउंड्री है वो बनाई गई है। यहाँ अधिकारियों के सीखने और समझने के तस्वीरें दिखा रहे हैं कर्नाटक विश्वविद्यालय के बाहर से आपातकालीन स्थिति में किस तरह से आम लोगों को जो बिल्डिंग फंस जाते हैं उनको बचाया जाएगा, तो बचाने के लिए किस तरह का प्रयास किया जाएगा, प्रशासन का किस तरह की तैयारी है, इसके प्रयास किया गया है। यहाँ पर करनाल के एसपी गंगा पुनिया डीसी उत्तम सिंह पहुंचे और करनाल के तमाम अधिकारी पहुंचे हैं यहाँ पर, और इस मॉकड्रिल अभ्यास के जरिए आम लोगों को सुरक्षित काम कैसे पहुंचाया जाएगा इस बारे में प्रैक्टिस की गई है, तैयारियां की गई हैं, क्या क्या तैयारियां इस बारे में जानकारी दी जा रही है। तो इससे क्या कुछ तो इन तस्वीरों को ज़्यादा शेयर करें, क्या कुछ इससे सीखा जा सकता है। आप देख सकते हैं कि जो अधिकारी हैं वो मौके पर मौजूद देख रहे हैं डीसी उत्तम सिंह और एसपी गंगा पुनिया आपस में बातचीत करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तस्वीरें बिल्डिंग जो लोगों को कैसे बचाया गया है, किस तरह जानकारी दी गई हो रहा है वो आपके सामने है। मेरी आप सभी से अपील है, इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को साथ के साथ जरूर शेयर करें। और ये देखिए ये देख सकते हैं वो बिल्डिंग में आग लगी है उसको बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड की गाड़ी पहुंच चुकी है, और उससे पहले जो बिल्डिंग में फंसे थे उनको बाहर निकाला गया, किस तरह बाहर निकाल समझाया गया। उसके बाद फायर ब्रिगेड की टीमें पहुंच चुकी हैं और फायर ब्रिगेड टीमें अग्नि पर काबू करेंगी, आग को काबू करेंगी। और अधिकारी प्रशासन पहुंचे हैं, एसपी हैं करनाल के, ये तस्वीर दिखा रहे हैं करनाल के लघु विश्वविद्यालय के बाहर से। इस बिल्डिंग में कहीं आग लगी हुई है, आग से फंसे लोगों को पहले बचा लिया गया है, उनको भस्म दिया गया। अब अग्नि शम की अग्नि दमकल गाड़ियां पहुंची और आग बुझाने का प्रयास करेंगी। ये तस्वीरें करनाल के लघु विश्वविद्यालय के बाहर से। ये तस्वीरें देख रहे हैं करनाल के विश्वविद्यालय के बाहर से। यहाँ पर मॉकड्रिल अभ्यास किया गया है आपातकालीन स्थिति में बचने के लिए, और आम लोगों को जो फंस जाते हैं आपातकालीन स्थिति उनको कैसे बाहर निकाला जाएगा, इसके अभ्यास किया गया है। इस अभ्यास के दौरान अब यहाँ अग्निशम विभाग की गाड़ियाँ पहुँच चुकी हैं, और यहाँ जो ऊपर बिल्डिंग में आग लगी है उसको यहाँ बुझाया काबू पाने के लिए क्या प्रयास किया जाएगा, ये तस्वीर दिखा रहे हैं। सीढ़ी लेकर ऊपर जो फंसे हैं लोग उनको निकाला जाएगा, ये सीढ़ी के जरिए जो इस बिल्डिंग में फंस चुके हैं लोग उनको निकाला जाएगा। अग्निशम की टीमें पहुंच चुकी हैं। ये दिखाई दे रही तस्वीरें किस तरह जो ऊपर बिल्डिंग में आग के समय फंस जाते हैं लोग उनको किस तरह अग्निशम विभाग के कर्मचारियों द्वारा निकाला जाएगा। ये तस्वीरें करनाल के लघु विश्वविद्यालय के बाद ये एक मॉकड्रिल अभ्यास है, आपातकालीन स्थिति में किस तरह लोगों को बचाया जाएगा इसका अभ्यास किया जाएगा करनाल प्रशासन द्वारा। सीढ़ी के जरिए लगाकर बड़ी बिल्डिंग में अंदर जो फंसे हैं अग्नि लगने के बाद उनको कह निकाला जाएगा, उनको बचाया जाएगा। इसको अग्निशम की विभाग की टीमें किस तरह कार्य करेंगी ये इस मॉकड्रिल अभ्यास में दिखाया गया है। किस तरह पुलिसकर्मी और अग्नि विभाग की टीमें कार्य करेंगे, किस तरह लोगों को बचाया जाएगा। ये तस्वीरें करनाल के लघु विश्वविद्यालय के बाहर से यहाँ मौजूद किया जा रहा है। बिल्डिंग में अग्नि लगी है किसी रोड में लोगों को बचाने के लिए प्रयास किया जा रहा है, बचाने के लिए इस सीढ़ी का प्रयोग किया जा रहा है। तो तस्वीरें करनाल के लघु विश्वविद्यालय के बाहर से। कर्मचारी को पुलिस
तस्वीरें हैं करनाल के लोग शौचालय के बाहर से। तो घायल है पूरी तरह से, घायल है, फंसा, बेहोश है, बेहोशी की हालत में, और उसकी छाती मल कर उसको बचाया जा रहा है, बचाने के प्रयास किए जा रहे हैं। इस तरह से आपातकालीन बचाया जाएगा। एम्बुलेंस भी आ चुकी है, एम्बुलेंस भी आ चुकी है, एम्बुलेंस आ चुकी है। एम्बुलेंस के जरिए इसका अस्पताल में पहुंचाया जाएगा, एम्बुलेंस के जरिए इसका अस्पताल में पहुंचाया जाएगा। स्थिति में फंसे हुआ था ऊपर बिल्डिंग में, उसको निकाला गया है। निकालने के बाद उसको एम्बुलेंस के जरिए अस्पताल में लेके जाया जा रहा है। ये तस्वीरें करनाल के लोग शौचालय के बाहर से, तो इन तस्वीरों को ज्यादा शेयर करें, बने रहे करनाल फास्ट न्यूज़ पर। ये तस्वीरें हैं करनाल के लोग शौचालय के बाहर से। जारी है तो ये तस्वीरें करनाल के लोग इस वाले के पास बने रहे। करनाल पूरा प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पहुंचे हुए हैं। सभी करनाल प्रशासनिक अधिकारी डीसी उत्तम सिंह, एसपी गंगाराम पूनिया और सभी यहाँ पहुंचे हैं। और पहुंचकर बिल्कुल आपने देख लिया कि इवैक्यूएशन इमरजेंसी उसमें क्या क्या प्रोटोकॉल फॉलो करने होते हैं। देखने के लिए हमारी व्यवस्थाएं ठीक है कि नहीं, तो वो सारा हमने देखा है। तो रेस्पॉन्स टाइम अभी देखेंगे किस किस चीज़ को, किस एम्बुलेंस को, फायर टेंडर को कितना समय लगा और चीज़ें कैसे बेहतर की जाए। लोग सर पैनिक ना हो इसके लिए कुछ और ना कुछ नहीं है, रूटीन है, बिल्कुल रूटीन चल रहा है, जैसी दिनचर्या चलती है बिल्कुल वैसी ही चलनी चाहिए। ब्लैकआउट को लेकर कहना हाँ, ब्लैकआउट को लेके मैंने बताया था 7:50 से होता है। कोशिश करनी है कि आप अपने घर की लाइट। अभी 3:30 बजे सायरन सुना गया था, उसको लेकर बड़ी बातें हो रही हैं, फोन आ रहे हैं, उनको क्या कहेंगे। धमाके की आवाज आई थी, जो धमाके की आवाज आई थी 3:30 पौने 4 बजे के करीब। लोगों को हमने जरूर बताया कि ऐसा कुछ नहीं था, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल हालात हैं। कोई धमाके वमाके की ऐसी कोई चिंता विषय, कोई ऐसी कोई चिंता करने वाली कोई बात नहीं। तो सुपरसोनिक साउंड भी हो सकती है, लड़ाकू विमान हाँ, कुछ भी हो सकता है, बट ऐसा कोई कंसर्न वाली बात नहीं है कि चिंतित होना। तो लोगों से अपील करेंगे ऐसे मौके पर सभी सामाजिक संस्थान, बिल्कुल एक साथ रहें, बिल्कुल साथ रहें। और जब तक प्रशासन की तरफ से कोई मैसेज नहीं आता है, सूचना नहीं आता है, घबराने की बिल्कुल भी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं। आज शाम को एक अलर्ट किया जा रहा है, लोग कह रहे हैं कि क्या शहर बंद होगा, लाइट बंद होगी? नहीं, कुछ बंद नहीं होगा, बिल्कुल शहर जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा। लाइट्स बंद होनी है, लाइट्स बंद करना आपको 10 मिनट के लिए प्रैक्टिस करके देखना है। कोई भी गाड़ियों की लाइट की जानकारी दे पुलिस। हाँ, वो एक SOP मैंने आप दिन में आपको एक बार जारी किया था, मीडिया को ब्रीफिंग है उसमें। सर, घर के आसपास कोई भी संदिग्ध लोग आके रह रहे हैं कमरा लेकर, तो उनकी जानकारी तुरंत बिल्कुल जानकारी देनी है। और ये तो आपको अदरवाइज भी देनी चाहिए। कोई भी संदिग्ध व्यक्ति आसपास रह रहे हैं तो आपको जांच पड़ताल करनी चाहिए और पुलिस को सूचना देनी चाहिए। कोई भी ऐसा व्यक्ति वहाँ पे रह रहा है, लंबे समय से रह रहा है या फिर अभी आए। एसपी साहब से सर एक बार बात कर लेते हैं। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे? मॉकड्रिल हुई, पुलिस का भी उसमें जो योगदान था वो देखने को मिला, और फायर सर्विस का भी। देखिए, आज हरियाणा सरकार के आदेशानुसार एक मॉकड्रिल का आयोजन किया गया था, जिसमें सुबह चीफ सेक्रेटरी साहब और SCS होम ने भी इस संबंध में डायरेक्शन दी थी। उसी के मद्देनजर रखते हुए आज मॉकड्रिल का जो भी आयोजन किया गया है, इसमें जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स है जो सिविल डिफेंस में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं, उन सभी का ये साझा एक प्रयास था ताकि हमारी जो तैयारियां हैं उनको और कैसे बेहतर और मजबूत बनाया जा सकता है। जैसा DC साहब ने बताया था, आम नागरिकों के लिए क्या इस प्रकार की परिस्थिति में क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए, उसकी लिस्ट ऑलरेडी शेयर कर दी गई है और सभी लोग इस संबंध में जागरूक भी हैं। लेकिन साथ ही हमारे फायर का जो सिस्टम है या हमारी जो इमरजेंसी सर्विसेज है, हॉस्पिटल्स हैं, या हमारी एक SDRF की टीम भी अभी यहाँ पर अभी आई हुई है, तो वो भी अपनी जो तैयारियां हैं वो उसको हम देख रहे हैं और यदि कोई सुधार की भी जरूरत होती है तो उसमें हम सुधार भी करेंगे। लेकिन मेरा सभी लोगों से आग्रह है कि स्थिति बिल्कुल सामान्य है, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। अपनी जैसी रूटीन की लाइफ है उसी के हिसाब से चलते रहें। यदि कोई आपके पास में कोई जानकारी भी है तो हमारे साथ जरूर साझा करें, लेकिन यदि किसी प्रकार की अफवाह, भ्रम की स्थिति या अनवेरीफाइड जो चीजें हैं वो आगे सोशल मीडिया पे फॉरवर्ड ना करें। जो भी ऑथेंटिक जो इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको प्रशासन के द्वारा वीडियो डालता है सोशल मीडिया पर, उस पर कार्रवाई होगी। देखिए, जैसे मैंने करते हुए वो नजर आ रहे हैं के अंदर जो फंसे हैं उनको टीमें किस तरह निकालते हुए दिखाई दे रही हैं।
इस तरह जो आगे गाड़ियाँ खड़ी कर उनको भी इस अभ्यास में शामिल किया गया। उनको किस तरह क्रेन द्वारा उठाया जाएगा, ये तस्वीरें हैं कनाल के लोग डालने के बाद उनको भी निकाला जा रहा है। ये तस्वीरें हैं कनाल के लोग चले रहे हैं, जो घायल हो चुके हैं बुरी तरह घायल, उनको एम्बुलेंस के यहाँ पर ये तस्वीरें देख रहे हैं। जो अंदर घायल थे, फंसे हुए थे, उनको निकाला गया है और उसको